मिस्टर दुर्गेश जी, आप कहाँ पर हैं? आपका मोबाइल का घंटी बहुत ही देर से रिंग कर रहा है। आकर अपना फ़ोन उठाइए और ढेर सारी बात कीजिए। मिस्टर दुर्गेश जी, आप अपना फ़ोन नहीं ले पा रहे हैं। मात्र कीमती समय निकालिए, फ़ोन उठा लीजिए आप और ढेर सारी बात कर लीजिए। दुर्गेश जी, प्लीज पिक अप द कॉल, फ़ोन उठाइए।